हाय दोस्तों, केरला फ्लेवर चैनल पर सबका स्वागत है। आज हम उन्नीयप्पम की रेसिपी बनाएंगे। ये बहुत ईज़िली बना सकते हैं, मतलब इंस्टेंट उन्नीयप्पम बना रही हूँ। लास्ट टाइम तो फर्मेंट करके कैसे उन्नीयप्पम बनाते हैं करके वीडियो डाला है। अगर आपको वो देखना है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर देती हूँ। ये तो बहुत इंस्टेंटली बना सकते हैं, ईजी उन्नीयप्पम रेसिपी है। तो चलिए देखेंगे ये कैसे बनाते हैं करके। इंस्टेंट उन्नीयप्पम बनाने के लिए 1 कप राइस फ्लोर चाहिए, मिक्सर में डालेंगे हम। और 3/4 कप मैदा डालेंगे और हाफ़ टी स्पून इलायची पाउडर डालेंगे। फिर हमें जैगरी का सिरप चाहिए। 1 कप पानी में 6 टेबलस्पून जैगरी का जो पाउडर है वो डाल के ऐसे उबाला है और वो पानी हम इस पे डालेंगे। ज़्यादा स्वीट चाहिए तो ज़्यादा जैगरी डाल सकते हैं आप। ये सिरप थोड़ा गर्म है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर हम मिक्सर में मिक्स करेंगे। ऐसे हाथ से भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मिक्सर में किया तो अच्छे से मिक्स हो जाएगा, इसलिए अब हम 1/4 कप पानी डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे और एक बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे हम। देखिए कंसिस्टेंसी ऐसा होना चाहिए। अब इसमें हाफ़ कप ग्रेटेड नारियल डालेंगे। उसके बाद 2 पिंच सॉल्ट डालेंगे और 1/4 टीस्पून सोडा डालेंगे, बेकिंग सोडा। फिर 2 टीस्पून तिल डालेंगे हम। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पे मैंने ग्रेटेड नारियल यूज़ किया है और अगर आपको चाहिए तो जो छोटे पीसेस में कट करके भी यूज़ कर सकते हैं, पर ऐसे कट करके यूज़ कर रहे तो आप घी में फ्राई करना है पहले। जैसे मैंने नॉर्मल उन्नीयप्पम का जो वीडियो बनाया था उसमें ऐसे फ्राई करके डाला है, तो इसलिए इसमें ग्रेटेड नारियल डाल रही हूँ। अब अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम तुरंत ही उन्नीयप्पम बनाएंगे। उन्नीयप्पम बनाने के लिए एक कढ़ाई है और वो कढ़ाई गर्म करने के बाद उसमें तेल डालेंगे। ज़्यादा तेल डालने की ज़रूरत नहीं है, 3/4 तक डाल सकते हैं। उसके बाद हम ये बैटर डालेंगे ये तेल में। तेल तो अच्छे से गर्म होना चाहिए। उसके बाद फिर मीडियम फ्लेम पर रख के ऐसे डालेंगे हम बैटर। और ये इसमें सोडा डाला है तो इसलिए जल्दी फूल के आएगा, इसलिए तुरंत ही हम इसको पलट लेंगे। ऐसे पूरा डालने तक ऐसे वेट नहीं करना है, अगर ऐसे किया तो वो उसका शेप बिगड़ जाएगा, इसलिए तुरंत हम ऐसे इसको पलट लेंगे। फिर हम बाकी का भी ऐसे बैटर डाल के बनाएंगे। वैसे ही थोड़ा थोड़ा ऐसे बैटर डाल के फिर पलट लेंगे। उसके बाद फिर वापस बाकी जगह पर डालेंगे। देखिए ऐसे अच्छे से फूल के आ रहा है क्योंकि ये इसमें सोडा है इसलिए। पर नॉर्मली जो बैटर बनाते हैं फर्मेंटेशन के बाद हम ऐसे बनाते हैं तो इतना फूलेगा नहीं है ये उन्नीयप्पम। अब वैसे ही बाकी का भी बनाएंगे। दोनों साइड अच्छे से ब्राउन कलर हो गया तो हम इसमें से निकालेंगे। ऐसे टूथपिक से भी चेक कर सकते हैं कि अंदर का पार्ट वो अच्छे से पक गया कि नहीं। बस हो गया, सारे उन्नीयप्पम रेडी है। देखिए बहुत सॉफ्ट है, अंदर भी बहुत सॉफ्ट है और ऐसे राउंड शेप में मिल गया है क्योंकि सोडा डाला है तो इसलिए परफेक्टली राउंड शेप में मिल गया है। तो आप सब लोग ऐसे ही ट्राई करके देख लीजिए। ऐसे रात भर वेट करने की ज़रूरत नहीं है फर्मेंटेशन के लिए, इंस्टेंटली भी बना सकते हैं, पर सोडा डालना है। और इतना ही है। अगर आपको ये उन्नीयप्पम विशु स्पेशल उन्नीयप्पम है, अगर आपको पसंद आ गया तो लाइक कर लीजिए और आप ट्राई करने के बाद आपके फीडबैक्स भी कमेंट कर लीजिएगा। अब हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। टिल देन बाय बाय। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।